व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन टोन कैसे ऑन करें? अगर आपके व्हाट्सएप पर कोई मैसेज करता है लेकिन आपके फोन में व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन नहीं आता है, टोन नहीं बोलता है, तो आप व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन को कैसे ऑन करेंगे? इसके लिए चलिए व्हाट्सएप ऐप को ओपन कर थ्री डॉट पर क्लिक कर लेंगे। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहीं पर आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। चलिए नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे ऊपर में आपको यही सेटिंग मिल जाएगी, कॉन्वर्सेशन टोन। ठीक है, यहाँ पर आपको कॉन्वर्सेशन टोन को ऑन कर लेना है। जैसे इस टोन्स को आप ऑन करेंगे, आपके व्हाट्सएप पर कोई मैसेज करता है तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा आपके व्हाट्सएप की तरफ से। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।